ओके क्राईम ब्रांच युनिट नऊने एक गुटखाची मोठी कारवाई केलेली आहे ज्यामध्ये पूर्वी ऑलरेडी एक सत्तावीस पब्लिक चोवीस ते डी एन नगरला गुन्हे दाखल झालेले आहे ज्यामध्ये सुरुवातीला तीन आरोपी अटक झालेले आहे आणि तीन ट्रक जप्त केलेले होते त्यानंतर पुन्हा काल ते इन्व्हेस्टिगेशनमध्ये पुढे चार ट्रक सापडले आणि सगळे मुद्देमाल मिळून जे ट्रक आहे ते एक कोटी ऐंशी लाखचे सगळे ट्रक आहे सात ट्रक जप्त करण्यात आलेले आहे सहा ट्रक आणि एक टेम्पो तसेच बारा कोटी बारा लाख त्या अमाऊंटच्या गुटखा जप्त करण्यात आलेल्या आहे आणि त्यामध्ये पुढील इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहे तसेच सात टोटल आरोपी त्यामध्ये आतापर्यंत अटक झालेले आहे आणि इन्व्हेस्टिगेशन जे आहे क्राईम ब्रांच युनिट नाईन त्यांचेकडे चालू आहे जे गुटखाचे व्हॅल्युएशन आहे ते बारा कोटी बारा लाखचे आहे आणि प्रत्येक ट्रकामध्ये ते अराऊंड तीस ते चाळीस गोणी सापडले होते आणि जे मोठे ट्रक होते त्यामध्ये पन्नासपेक्षा जास्त गोणी होते गुटका येत होता, होता ते मुंबईला येत होते आणि त्यामध्ये काही मुंबईला पकडले आणि मुंबई मुंबईत येताना ते, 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 ये ते पालघरमध्ये पकडले आणि सगळे आता जप्त करण्यात आलेले आहे आणि जे कंप्लेन आहे ते एफ डी एच्या कंप्लेंटवर दाखल केले आणि पुढील इन्व्हेस्टिगेशन ते नऊकडे चालू आहे आणि सगळे गुटखा मुंबईला येत होते हां तो, तो जे आहे आता इन्व्हेस्टिगेशनचा पार्ट आहे आणि तो आमच्या पुढील इन्व्हेस्टिगेशनमध्ये निष्पन्न होईल ट्रकमध्ये वेगवेगळे ते ब्रँडचे गुटखा होते आणि महाराष्ट्रामध्ये गुटखा प्रतिबंधित आहे तो जे का ब्रांड से होते सगरे जप्त कर वन एटी एट सीन्स ए प्रतिबंधित है वन एटी एट आई पी सी लसेस थ्री ट्वेंटी एट आई पी सी लवली गुटखा होते फक्त इन्वेस्टिगेशन मध्य निष्पन्न होते होते ट्रक चे जे नंबर है एम एच है नहीं नहीं तो संगित ना गुटखाच होते सात लोग अरेस्ट में अभी तक त्यामध्ये ट्रकमध्ये जे ते तोच अटक झालेले आहे आणि निश्चितपणे जे इन्व्हेस्टिगेशन आहे पुढील कोणाचे ते माल होते प्लस ते सप्लायर ट्रान्सपोर्टर तो सगळे इन्व्हेस्टिगेशनचा पार्ट आहे आणि आता सांगू शकतो की ते मोठ्या लेवलवर जप्ती झालेले आहे पण स्टील इन्व्हेस्टिगेशन जे आहे प्रिलिमिनरी स्टेजमध्ये ते, ते नाही नोट प्रेस नोटला मी दिलेलं नाही मी सेपरेटली देतो ते अलग अलग ठिकाणीचे आहे काही औरंगाबादचे राहणारे आहे आणि काही मुंबई सवरपचे पण राहणारे आहे तर सगळे महाराष्ट्राचेच आहे जे ट्रकमध्ये होते ट्रक ड्रायव्हर किंवा क्लिनर आहे तो उसमें ऑफकोर्स जैसे पालघर से जब्त हुआ है तो उसमें पॉसिबिलिटीज हैं कि बाहर से आ रहा हो कहीं से तो उसमें हमें आगे की इन्वेस्टिगेशन में वी विल डेफिनेटली फाइंड हाँ चार जे है काल रिते मिला कारवाई चालू होती पूर्वी दोन ट्रक एक होते जे फर्स्ट डीफ है ते डी एन नगरला दाखल झाले त्या हद्दीमध्ये मिळाले होते आणि त्यापूर्वी इन्व्हेस्टिगेशनमध्ये पुढे हा सगळे इन्फॉर्मेशन बेसिसवर हा सगळे जप्त करण्यात आलेला आहे तर आम्ही जप्त केले त्यामध्ये आता ते चार ट्रक होते तर सगळे इन्फॉर्मेशन मिळाले आणि त्या बेसिसवर सगळे जप्त केले तो ये तो आगे पता इन्वेस्टिगेशन में ही पता चलेगा तो अभी फिलहाल तो महाराष्ट्र में हमने जो आ रहा था मुंबई आ रहे थे उनको जब्त किया सर का लेकर वो इन्वेस्टिगेशन अभी और चौकसी आगे का वो उनको पता था को की गाड़ी में उनको पता था जूहू गले में मिले थे दो डी नगर में और जो टेम्पो थे वो जोन ग्यारह जो में मिले थे मीन्स कांदीवली के पास मिले थे और अभी चार जो हैं वो पालघर से आ रहे थे इधर और उसको चार उस साइड में जाते पालघर कासा के पास छह ट्रक और एक टेम्पो हाँ बारह करोड़ बारह लाख का माल है और जो ट्रक्स और ये जो जब्त हुए उनका वैल्यूशन वन वन करोड़ एटी लैक्स का हो तेना माह बराबर ते है बट <laughs> उसमें जैसा आप पूछ रहे हैं ना तो इनका जो मोडस है ये अलग अलग जगह शिफ्ट करते हैं डायरेक्टली सोर्स से नहीं लाते हैं इनफेक्ट लास्ट टाइम जो हमें मिला तो तीसरा टेम्पो मिला वो शिफ्ट करके उसमें फिर ला रहे थे तो एक को जो है वहाँ तक रहता है फिर दूसरे वाले को पीछे तक रहता है यस yes. तो इसलिए जहाँ मिला है वहाँ पे चेंज करके तो इसमें ये, ये जहाँ पे मिले उसके पहले जस्ट वहाँ पे चेंज होके ये इसमें आके जा रहे थे तो यसों yes. तो में यस डेफिनेटली छोटा पान का हाँ तो जैसा मैंने बोला माल बहुत सारा जब्त हुआ है बट स्टिल जो इन्वेस्टिगेशन है वो प्रिलिमिनरी स्टेज में बोल सकते हैं क्योंकि तो जो सोर्स है और जहाँ पे सप्लाई हो है। ये सब आगे के इन्वेस्टिगेशन में ये लोग भी अरेस्ट होंगे <laughs> मराठी में बोला सवाल हिंदी में पूछ के सब <laughs> हाँ मुंबई क्राइम ब्रांच यूनिट नाइन को इन्फॉर्मेशन मिली थी कि गुटखा का मुंबई में सप्लाई के लिए ट्रक्स में और टेम्पोज में तो उसके बेसिस पे इनिशियली दो ट्रक मिले थे और उसके बेसिस पे डी नगर पुलिस स्टेशन में सत्ताईस ओब्लिक सत्ताईस ओब्लिक ट्वेंटी फोर ये गुना दाखिल हुआ था और आगे का इन्वेस्टिगेशन क्राइम ब्रांच यूनिट नाइन कर रही थी इसमें आगे के इन्वेस्टिगेशन में एक और टेम्पो जब्त हुआ जिसमें से गुटखा मिले और फर्दर इन्वेस्टिगेशन में कल चार ट्रक और जब्त हुए हैं और अभी तक जो आरोपी हैं सात वो अरेस्ट हुए हैं और साथ में टोटल छः बड़े ट्रक और एक छोटे एक टेम्पो ये जब्त हुए हैं जिसमें टोटल बारह करोड़ बारह लाख का माल गुटखा जब्त हुआ है और साथ में जो ट्रक्स और टेम्पो जब्त हुए हैं वो करीब एक करोड़ अस्सी लाख के वैल्यूशन के हैं और आगे के इन्वेस्टिगेशन में जहाँ से आ रहा था और जहाँ ये सप्लाई हो रहा था वो सब इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है और आगे का इन्वेस्टिगेशन यूनिट नाइन क्राइम ब्रांच कर रही है महाराष्ट्र के रजिस्ट्रेशन थे थे जी जो कम्प्लेन कंप्लेनेंट वो एफ डी ए ही रहते हैं तो वंस वी गेट इंफॉर्मेशन एंड सी दैट इट इज देयर तो एफ डी ए वाले कॉल करके एंड देन वी डू फर्दर दे वेरीफाई एंड वी डू दर्दर ट्रक अपने पर लाते थे या के जो मालिक उनको ये सब चीजें बेसिकली uh, ट्रक के साथ तो उसमें जो थे लोग वो मिले हैं और उनको पता था इसमें गुटखा जा रहा है और ये कई जगह चेंज कर कर करके नेक्स्ट नेक्स्ट व्हीकल में भर के लाया करते थे इनका ट्रॉपिंग पॉइंट कहाँ uh, हमने इनको बीच में पकड़ा तो मुंबई में इनका डेफिनेटली कई जगह जो सप्लाई कर रहे होंगे तो वो हमारे इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है मुंबई में सर बहुत जगह पहले भी गुटखा के केस होते रहते हैं और भी यूनिट्स ने कार्रवाई की थी तो केसेस होते रहते हैं बट ये जो कार्रवाई कह सकते हैं ये बहुत बड़ी कार्रवाई है जितना हमने माल वगैरह जब्त किया है और जो इन्वेस्टिगेशन है अभी प्रलिमिनरी स्टेज में है इसमें सोर्स और कहाँ सप्लाई हो रहा है वो भी आगे के इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है जी इसमें जहाँ से भी सप्लाई हो रहा है और जिनको सप्लाई हो रहा है तो जो भी इसमें मिलेंगे सबको अरेस्ट किया जाएगा सो एवरीथिंग इज पार्ट ऑफ द इन्वेस्टिगेशन सो दैट्स वो हमें अभी पता करना है क्योंकि व्हीकल्स चेंज कर करके लाने का इनका मॉडल था so to to तो वी हैव टू रीच टू दोर्स जब तक हम निकालते नहीं हैं तो किसी पे कमेंट करना ठीक नहीं रहेगा हाँ वो मैं शेयर करता हूँ शेयर करता हूँ हाँ करता हूँ